हेलो एंड वेलकम बैक। आज हमारे पास है ये प्रोडक्ट जो है अनबॉक्स एंड रिव्यू के लिए, और ये है क्लासिक मस्कीटो नेट। आज के वीडियो में हम जो है इस प्रोडक्ट को अनबॉक्स एंड रिव्यू करने वाले हैं। तो सबसे पहले एक्चुअली जो है इसको डायरेक्टली एक बार अनबॉक्स कर लेते हैं, क्योंकि इसमें अनबॉक्स जैसा ऐसा कुछ है नहीं एक्चुअली। ये है एक्चुअली इसकी मेन जो नेट है एक्चुअली ये है। इसके ऊपर एक पॉलीथीन कवर है। इसके साथ जो मेन कवर आता है जो नॉर्मली हम यूज़ के बाद जो है जिसके अंदर हम रखने वाले हैं, ये कुछ इस तरह का है, जिसकी क्वालिटी अगर मैं बात करूँ तो काफ़ी डिसेंट सा है, कुछ खास मतलब नहीं है। इस मस्कीटो नेट के साथ एक ये मैनुअल दिया गया है, जो कि मैं आपको मस्ट कहूँगा कि आप अपने पास रखिए और पढ़िए, क्योंकि इसी के अंदर सारी जो फोल्डिंग जो टेक्निक्स हैं वो बता रखी हैं, जो आपके काफ़ी ईजिली समझ में आ जाएंगी। अदरवाइज आप इंटरनेट के ऊपर बहुत सारी वीडियोज़ हैं जहाँ फोल्डिंग सीख सकते हैं। दूसरी जो कुछ डिटेल्स हैं वो इसके ऊपर लिखी हुई है, जो कि आपके लिए पढ़नी काफ़ी ज़रूरी है। इसके अंदर किसी भी तरह की और सपोर्ट की आवश्यकता नहीं रहती है, प्लस ये जो है अपने आप ही इजीली फोल्ड हो जाता है विद इन सेकंड्स के अंदर। इस प्रोडक्ट का वेट जो इन्होंने बता रखा है वो है लेस देन 1.2 kg है। इसके साथ जो है मैंने आपको ऑलरेडी बता चुका हूँ कि इसके अंदर एक कैरी बैग भी आपको देखने को मिल जाता है। ये जो है दो साइज़ में अवेलेबल है, किंग एंड जो है क्वीन साइज़ के अंदर, लेकिन जो मैंने मंगवाया है वो जो है किंग साइज़ है। अवेलेबल जो कलर्स है वो यहाँ पे लिखे हुए हैं, जो अवेलेबल साइजेस है वो यहाँ पे लिखे हुए हैं। यहाँ पे MRP जो है 2000 रुपीज़ लिखा हुआ है, लेकिन मुझे ये प्रोडक्ट अमेजोन के वेबसाइट से 950 रुपये में मिला है। कई बार ऑफर का टाइम जब चल रहा होता है तो 900 रुपीज़ में भी ये देखने को मिल जाता है। मैंने एक्चुअली जो ऑर्डर किया है वो है किंग साइज बेड के लिए। पास अगर फॉर एग्जांपल डबल बेड है या डबल चारपाई वगैरह भी है तो इस केस में आप किंग साइज वाली ऑर्डर कर सकते हैं। अगर आपको लगता है आपका छोटा बेड है, क्वीन साइज अगर बेड है, तो इस केस में आप क्वीन साइज वाला कर सकते हैं, वो इससे थोड़ा सा छोटा आता है। मैंने एक्चुअली जो स्पेशली मंगवाया था क्योंकि हम गाँव के अंदर रहते हैं और गर्मियों के अंदर जो है गाँव में इलेक्ट्रिसिटी के काफ़ी कट लगते रहते हैं, एंड स्पेशली रात के अंदर। तो वैसे तो घर के अंदर इन्वर्टर है, लेकिन गर्मियों के अंदर जो कट लगते हैं वो काफ़ी लंबे होते हैं। तो ऐसे में गांव के अंदर बहुत सारे लोग जो है बाहर या छतों के ऊपर जो है सोते हैं चारपाई डाल के। तो ऐसे में ये प्रोडक्ट काफ़ी बढ़िया है। पुराने टाइम में आपने देखे होंगे ऐसे कुछ जो है मस्कीटो नेट यानी मच्छरदानियाँ आती थी, जिनमें आपको जो है 4 स्टिक की ज़रूरत पड़ती थी, आप उनमें जो है हैंग करते थे। लेकिन आजकल वो जो है लोग पसंद नहीं करते हैं, क्योंकि वो 4 स्टिक इकट्ठी करना, फिर उनको जोड़ना और लगाना, मतलब काफ़ी एक्चुअली हेक्टिक हो जाता है। तो इस तरह की जो मस्कीटो नेट आती हैं ये ओपन करने में काफ़ी सिंपल होती है। आपको सिर्फ कवर से निकालना है और अपने आप ही जो है वो पूरी तरह से तैयार हो जाती है। कुछ लोगों को जो है इसको दोबारा से जब रखना होता है तो इसको जब फोल्ड करते हैं तो वहाँ परेशानी आती है। और सच कहूँ तो मुझे भी जो है तकरीबन 4 या 5 दिन थोड़ी सी परेशानी हुई इसको फोल्ड करने में, लेकिन एक बार जैसे आप ये ट्रिक सीख जाते हैं तो आपके लिए फोल्ड करना इसको जो है काफ़ी इजी हो जाता है। लेकिन अगर आप इस तरह के मस्कीटो नेट अगर इस्तेमाल करते हैं तो आपके पास एक चीज़ मस्ट होनी चाहिए, वो है इस तरह का मस्कीटो किलर रैकेट। एक्चुअली ये इसलिए ज़रूरी है, अगर आप रात को जो है 2 या 3 बार जो है वॉशरूम वगैरह जाते हैं या जगते हैं, तो ऐसे केस में जब आप उसके अंदर बाहर या अंदर जाते हैं तो हर बार 2 या 4 मच्छर आ जाते हैं। तो अगर आ गए तो समझिए आपका मस्कीटो नेट लेने का कोई फ़ायदा नहीं है। तो ऐसे में आपको इस तरह के एक डिवाइस के अंदर भी जो है इन्वेस्ट करना पड़ेगा। जैसे आप अंदर आते हैं, आपको स्टार्ट करना है 2-3 बार, पूरी नेट के अंदर आपको इसको घुमाना है, तभी आपको लगेगा। अब चलिए मैं आपको एक बार दिखा देता हूँ कि कैसे इसको जो है फोल्ड एंड अनफोल्ड करना है, जो कि काफ़ी इजी है। अब अगर मैं बात करूँ फोल्ड करने की, तो फोल्ड करने के मल्टीपल तरीके हैं। सबसे पहले आप ये अपना सकते हैं कि इसको जो है सबसे पहले तो ये पूरी तरह से एक्चुअली स्क्वायर होती है। आपको ये वाला जो पार्ट है एक्चुअली ये सिर्फ इसके अंदर ऐसे खिसकाते हुए इसको ट्राइंगल की शेप में ले आना है। इसके बाद आपको यहाँ से इसको ऐसे आप देख सकते हैं कि मैं ये जो मेरा हैंड है आप इस तरह समझ सकते हैं, इस तरह जो है इसको घुमाना है। इस तरह आपको इसको घुमाया, ये अपने आप ही नीचे ऐसे चला जाता है ऐसे। उसके बाद आपको इसको बिल्कुल इस तरह से उठा लेना है और सेम टेक्निक जिस तरह मैंने बताया था ट्विस्ट करने की, अभी आपको वो करनी है। इसको ट्विस्ट करना है और ट्विस्ट करने के बाद आपको इस तरह
कर देना है। एक जो दूसरा तरीका कई लोग अपनाते हैं वो भी मैं आपको एक बार दिखा देता हूँ। दूसरे तरीके मैं आपको बता रहा हूँ, दूसरा तरीका एक्चुअली सीखने में थोड़ा ज़्यादा इजी है फर्स्ट वाले के, तो एक बार मैं आपको थोड़ा दूर से दिखा देता हूँ। दूसरे में आपको इस तरह से इसको जो है नीचे की तरफ रखना है। ये देखिए, साइड से दिखा देता हूँ, आपको इस तरह रखना है। रखने के बाद आपको इसको इस तरह घुमाना है। ये देखिए, और इस तरह आप इसको फोल्ड कर सकते हैं। आज की वीडियो में इस प्रोडक्ट के रिगार्डिंग इतना ही। अगर आपकी कोई और डाउट है तो वो आप हमें कमेंट सेक्शन में बता सकते हैं। तो मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए बाय बाय।